अस्सलाम वालेकुम। ये देखें दरिया रावी की ताज़ी सूरत हाल 27 अगस्त 2025। ये देखें जो इंडिया वालों ने कहा था कि 1 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा है उन्होंने कल का, तो रात को गुजरना था, अभी गुजर रहा है। तो ये देखें ताज़ी सूरत हाल है। ये दरिया तो अभी फुल चल रहा है। ये देखें दरिया, ये मैं पुल के ऊपर खड़ा हूँ। ये दरिया तो फुल चल रहा है, लेकिन अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि सैलाबी सूरत हाल बने। हाँ, जो आगे गाँव के इलाके हैं, जो मतलब दरिया के तल के बराबर जो इलाके हैं, उनको थोड़ा सा ख़तरा होगा क्योंकि पानी उधर जाएगा। तो लाहौर की कोई ख़तरे वाली सूरत हाल नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला करम करे अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। तो बाकी दरिया की सूरत हाल देखें, पानी की स्पीड भी काफ़ी है क्योंकि रावी में इतना पानी होता नहीं है। तो आज काफ़ी, ये चेक करें, ये पुल के नीचे का मंजर है। ये वीडियो आगे भी शेयर कर दीजिएगा कि सबको पता चल सके, क्योंकि सोशल मीडिया पे इतना झूठ फैलाया जा रहा है। ये लाहौर खाली करा लिया गया, ये करा दिया गया, वो करा दिया गया। मैं भी आज सुबह 6 बजे उठ के इसीलिए आया हूँ देखने। जब मैंने बातें सुन के मीडिया पे, टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, तो मैंने कहा पता नहीं कौन सी तबाही हो गया, अल्लाह माफ़ करे। ये किनारे से जो साइड से हैं वो उन्होंने खाली कराए हैं। जो अंदर भैंसों वाले बैठे थे या जो 11-22 वाले डाले, पुलिस के डाले भी आए हुए हैं, तो इनकी जिम्मेदारी है, देख रहे हैं। तो बाकी अल्लाह खैर करे, कोई ऐसा ख़तरा नहीं है इंशाल्लाह। वो दरिया की दूसरी साइड है, ये गुज़रने वाली साइड है, वो आने वाली साइड है। ये आने वाली साइड है और ये गुज़रने वाली साइड है। तो अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, कोई ऐसा मसला नहीं है। ये हमने जो आपको ख़बर दी है इंशाल्लाह हकीकत है, सच है, इसमें कोई 2 नंबरी या गलत बात नहीं है। तो ये देखें पानी की स्पीड भी आपने देखी है। बाकी पानी गुजर रहा है, स्पीड आप चेक कर रहे हैं पानी की। बाकी अल्लाह ताला बेहतर करे, कोई ख़ास मसला नहीं है। देखें जी दरिया रावी की ताज़ी सूरत हाल है। सुबह तकरीबन 6 बजे का टाइम है। आज 27 अगस्त है। तो जो इंडिया ने कहा था 1 लाख क्यूसेक पानी गुजरना था रात को, मैं सुबह 6 बजे इधर आया हूँ। तो ये देखें कोई ख़ास ख़तरा नहीं है। मीडिया पे झूठ इतनी अफवाहें, तो अल्लाह माफ़ करे। ये है, ये दरिया का आगे वाला सीन है। साइडें उन्होंने खाली करा ली हैं, कैंप भी लगे हुए हैं सामने, 11 बजे वाले वो गाड़ियाँ खड़ी हैं। तो कोई ख़ास ख़तरा नहीं है, अल्लाह खैर करे। तो ये पानी गुजर रहा है पुल के नीचे से, ये पानी आ रहा है। ये देखो कितना नीचे है पानी पुल के। कोई ख़ास ख़तरा नहीं है, अल्लाह ताला करम करेगा इंशाल्लाह।